मतलब तीन जो है सिंह है, तीसरा नेत्र भी है उस सिंह के पास। तीसरा नेत्र भी सामने दिखाई दे रहा है। तो तीसरा देखें, तीसरा नेत्र दिखाई दे रहा है। मैं टच कर रहा हूँ बाबा जी को, ये देखिए ये मैं टच कर रहा हूँ, ये देखिए अरे लगे मजे हटे थोड़ा नहीं आएंगे। हमको दे देना बाद में। नाराज मत हो। तीन सिंह है ये एक अजूबा चीज आज जो आप लोग दो सिंह देखे होंगे, लेकिन हाँ तीन आंख भी है और तीन सिंह भी है। ये देखे ये ऊपर देख रहे हैं जो बीच का जो सिंह है आंख है, ये बंद है, चल रही है वो बंद है। ये सीधी कर खोले तीसरा नेत्र तो आदमी समझ लीजिए कि है कि नहीं। मार गए है उसको अपना साथ से भी लेना चाहते हैं। ये आँख भी है, आगे पता नहीं चलती है, वैसे चल रही है। तीन सिंह वाला है ये और तीन आँख भी है, तीन आँख भी है। बीच में देखिए तीन आँख, वो एक आँख मत्थे पर जो दिख रहा है तीसरे सिंह के नीचे, वो एक आँख वो है, एक आँख दिखा रहा हूँ आपको, एक आँख इस साइड देखिए, ये देखो ये नंदी ध्यान से देखो आँख तीसरा आँख। देख रही है ये भैया इधर जाएंगे। आएगा तो नहीं। ये देखिए हमारे दीवान जो खिला रहे, देखिए ये बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। लाओ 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 कुछ और किया देख रहे तीन सिंह देख रहे हैं आपने, ये अजूबा चीज है, ढका हुआ है उसका। ये देखिए तीसरी आँख, देखिए यहाँ तीसरी आँख है, और मैं दिखाऊँ आपको, देखिए ये तीसरी आँख देख रहे हैं, दो आँख तो ये है और तीसरी आँख वो है। हाँ बंद है वहाँ। तीसरी आँख ये दिखाई देती है, ऊपर पलक है, मालूम हो रहा है पलक है, बिल्कुल दिखाई दे रही है, आँख की तरह चल रहा है। मानना पड़ेगा वास्तव में। हाँ हल्का खुला भी है सर, तो आँख हल्की खुली यहाँ है। हल्की खुली हुई है, नीचे से जैसे पुतली नहीं चलती वैसे चल रही है। बड़े बाबू चलो सर। ले, बड़े बाबू कहाँ गए? छोड़ ले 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 ले